यह है पर्पल सनबर्ड, बगीचे का एक चमकदार नगीना। नर पक्षी की नीली बैंगनी पंख धूप में ऐसे चमकती है जैसे कोई रत्न। यह छोटा सा जीव दक्षिण एशिया के बागों और झाड़ियों में अक्सर दिखता है। फूलों से रस चूसता है, पेड़ पौधों के बीच फुदकता है, प्रकृति का एक मौन परागवाहक। इसे देखना जैसे उड़ते हुए रंगों को महसूस करना। ऐसे पक्षी हमें याद दिलाते हैं कि धरती अब भी जादू से भरी हुई है और हम बस देखना भूल गए हैं। जब हम रुकते हैं, प्रकृति को महसूस करते हैं, तो हमें एक सच्चाई दिखती है कि शांति कोई मंजिल नहीं, वो तो एक एहसास है जो तभी मिलता है जब हम धीमे चलते हैं। ऐसे ही किसी शांत पल में हम अक्सर खुद से मिलते हैं।